तो भाई MG मजेस्टर है और इसके अंदर मैं अभी साउंड चेक करना चाहता हूँ। जो JBL का 12 स्पीकर का साउंड जो आता है उसकी वजह से देखते हैं अभी कैसा साउंड है, पता लग जाएगा प्रॉपर। आप करो अपना, मैं तो वीडियो बना रहा हूँ। कोई और भेज दो भैया। कोई है नहीं ना विजिट पे, जोगेश भी विजिट पे गया हुआ, सोनू सर भी विजिट। एक सेकंड, फिर इसमें करते हैं। आ जाओ। हाँ आ गया, आ जाओ। Redmi 15 Pro करके कुछ है। ये कार्ड किट वाला है क्या? माई MG के नाम से है। माई MG चेक करते हैं, कोई आया तो नहीं हुआ। इसमें आ रहा है, इसमें कर लो। क्या माई MG तू कर दे, फिर गाना बजा दियो। मैं कहूँ कोई अंदर बैठ जा पीछे से, ये बंद कर दे डोर। हाँ जो आप आगे आ जाओ, कर लो, हो गया काम। आगे मैं विजिट पे जाऊँगा। ये इसको ओके कर दीजिए, इसको स्टार्ट कर दीजिए। नया चलो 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 जी, म्यूजिक टेस्ट करते हैं। चलाओ भाई कोई अच्छा सा गाना, जैसे सिद्धू मूसेवाला। यस यस कर दें, वीडियो चला लिए कोई भी। वीडियो हाँ देख ले, चल जाती है तो गाने चल आवाज़ कर दे पूरी। लेके चला। क्या चला दिया? चला चला आगे, आवाज़ वहाँ से करना। नहीं होगी आवाज़। होम काम पे चला। एंड्रॉयड ऑटो यही चलेगा। आवाज़ कर वहाँ से, होती है क्या? बटन दबा दे जोर से। टच चाहिए, कम ज़्यादा भी नहीं हो रही। हाँ होम छोड़ रहे इसको।